फिक्र फिक्र धोखा सब याद है। बस कोशिश करना कि मुलाकात दोबारा ना हो। अबे अखरोट की शक्ल का, तुझसे मुलाकात करना भी कौन चाहता है। ये जब भी वीडियो बनाने के लिए घर से बाहर निकलता है तो इसके पापा इससे एक ही बात बोलते हैं, बेटा आराम से, कोई मटर का दाना समझकर कुचल ना दे। यार मैं तो तुझे पटाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। देखो यार, सबको प्यार मिलना चाहिए, सबको, पर इससे नहीं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कोई भी इस दिमागी कीड़े का शिकार हो। पता है ये बड़ा होकर किसके जैसा बनेगा? अरे इसके जैसा। क्या बात कर रहे हैं? अब कूद वो रहा है, पेंट नीचे इसकी खिसक रही है। अंकल ये कौन है? ये शबनम का आशिक है। शबनम ने इसे छोड़कर किसी और से शादी कर ली। तो ये कौन है? ये वो है जिससे शबनम की शादी हुई थी। अब देखो, इसके लिए ढोल बजाओ चाहे गाना बजाओ, इस जट्टाधारी नाग का स्टेप एक ही रहेगा। रुको जरा, सबर करो। देखिए धर्राएं काट रही है ओम तो। अभी तक मुझे ये समझ नहीं आया, लोगों में इतना जिगरा आता कहाँ से है? जिगरा तो आएगा ही लाडले, फोन जो मैंने दिया है, मुझे क्या पता था साले रीले बनाएंगे मेरे फोन से। मैंने खुद ने मेरे गांव की पूरी गलियां नहीं देखी और इसने पैदा होते ही दुनियादारी देख ली। यार इस धरती पर तो अजीब प्राणी है। डायपर पहनने की उम्र में इसने दुनियादारी देख ली और कुरकुरे खाने की उम्र में इसने धोखा खा लिया। 4 बार बोल रहे हैं, पढ़ने निकले वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए। अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को। तो आज के लिए भाई बस इतना ही, और ये वीडियो के एंटरटेनमेंट के लिए बनाई गई, तो कोई भी भाई इसको सुन देना।